आवाज़ एक एक से एक आवाज़ आ रही है। आवाज़ एक बात बताओ, मैं वीडियो की फर्स्ट टीम है भाई। कभी ना ये जब अपने चूतिया बनाते हैं ना तो दिल पे बड़ी चुभती है किसी बंदे ने। भाई अभी ये यहाँ पे पहुँच चुके हैं। यहाँ पे 3 तारा हमको कुछ भाई मिले हुए हैं यहाँ पे। और ये देखो भाई, कहाँ से हो भाई आप? जाता है कि 5 भाई पांडवों ने एक रात में मंदिर खड़ी की थी। ये देखो भाई, ये भी कुछ निशान है। आवाज़ एक तो वेलकम बैक टू न्यू व्लॉग। तो स्वागत है आपका फिर से एक बार धर्मेंद्र चौहान न्यू के बारे के यूट्यूब चैनल पर। और पिछले ब्लॉग में आपने देख ही लिया होगा, परम ढूंढी के मैंने बता ही दिया था लास्ट एंड पर। और भाई अभी यहाँ पे मैंने सेटअप किया है भाई, ये आग जलाए, कटिंग की है मैंने ये सब। और जब वो भाई गए थे भाई फिर से बिनसर, गाइस बुरे हाल हो गए भाई। बिल्कुल बुरे हाल हो गए हैं। एक बात बताओ, मैं वीडियो की फर्स्ट टीम है भाई। कभी ना ये जब अपने चूतिया बनाते हैं ना तो दिल पे बड़ी चुभती है किसी बंदे ने ना हमको बोला कि उधर पर पानी मिल जाएगा। बोला नहीं बोला? बोला और हम इधर हम आए यहाँ पे डीपी आए, इधर से। इस तरफ ढूंढा, कहीं पानी नहीं, कहीं भी नहीं। और भाई जब भाई पानी के लिए गए थे, मैंने इतना काम किया। आप टेंट पेश करते हैं भाई। सब्जी रेडी हो चुकी है, ये देखो भाई, सब्जी रेडी हो चुकी है। और ये देखो सनसेट। और यहाँ पे अब सेमिया बनाने की तैयारी करेंगे भाई, सेमिया बनाएंगे अब। तो भाई अभी यहाँ पे सेमिया बना रहा हूँ मैं। और अभी मैंने जब्बो भाई को सौंपा है ये काम। और एक बार यहाँ का नज़ारा देखो, व्यू देखो, व्यू अल्टीमेट। तो भाई अभी खाना पीना भी बना लिया है। और अब जाते हैं हम ब्रह्मढुंगी में। यहाँ ब्रह्मदेव की मंदिर है यहाँ पे। तो आज पूरा दिन व्रत था हमारा, तो आज व्रत की शांति करने जा रहे हैं वहाँ पे। और धूप वगैरह हम घर से ला के रखे थे। और अब चलते हैं भाई। तो भाई पहुँच चुके हम ऊपर ब्रह्मढुंगी के मंदिर में। ये चौथन साइड की लाइट देखो भाई। और पत्थर का एक भाग इस साइड है और एक भाग इस साइड है। और यहाँ पे देखो भाई मंदिर, ये रही मंदिर भाई। जय ब्रह्मदेव, जय ब्रह्मदेव, जय ब्रह्मदेव की जय हो। और यहाँ नीचे बहुत बड़ी खाई सी है। और यहाँ से नीचे जाते हैं और वहाँ से निकलते हैं, सॉरी वहाँ पे से। और यहाँ नीचे खाई सी है अभी। तो कल सुबह जाएंगे हम यहाँ पे, कल सुबह बताएंगे हम आपको। अभी का नज़ारा देखो, ये एक गांव यहाँ पे सामने है भाई। और बाकी गाँवों को देखो भाई। तो भाई खाना भी लगा लिया, ये सेमिया है, ये आलू टमाटर प्याज की सब्ज़ी लगा रखी है, ये दोनों किलो लगा रखा है, ये रोटी हैं। अब खाने की तैयारी है भाई, खा ही रहे हैं बस। तो भाई अभी रोटी खा के, और यहाँ पे मैंने बिस्तर लगा दिया है, ये देख सकते हो आप, ये लगा दिया है। और बाहर देखो भाई, बाहर कितनी खतरनाक आग जल रही है भाई। और जब भाई हैं दूसरे टेंट के अंदर, वो दूसरा कंबल निकाल रहे हैं भाई। ये नीचे का तो ऊपर का निकाल रहे हैं। कहाँ हो जब्बू भाई? कहाँ हो, आ जाओ। नेटवर्क नहीं आ रहा यार। हाँ। तो भाई अभी सो चुके हैं मैं और जब्बू भाई। ये देखो जब्बू भाई तो फ़ोन पे लगे हैं। जब्बू भाई हाँ। तो 8 बज रहे, 8 बजे हमने मतलब खाना खा के व्रत की शांति करके सब कुछ कर लिया है। और कल नींद ठीक नहीं आई थी, मतलब कल बहुत ही ज़्यादा डिस्टर्ब हुए थे हम। मतलब मैं तो मुर्दों की तरह सो जाता गाइस, चाहे कोई। सो गया था। मेरे को दिन में बहुत ज़्यादा नींद आ रही थी। तो इसी के साथ मिलते हैं आपको कल सुबह। सुन रही हो भाई?
एक बार बाहर जाके देखते हैं भाई। आवाज़ से एक से एक आवाज़ आ रही है। भाई साहब बाहर तो कुल्हाड़ी है हमारे पास सामने, बस बाकी कुछ नीचे। आए तो सही मुंह के आगे, ऐसा पी लेंगे उसकी 5 पुश्ते भी याद करेंगे कि किसने पिला बहन। उसकी 5 पुश्ते भी याद करेंगे किसने पिला। 2 बार भाई हमने टेंट खोल लिया है, फिर दूसरी बार बंद कर रहे हैं। पता नहीं क्या आवाज़ें आ रही हैं भाई। गुड मॉर्निंग, स्वागत है आपका एक नई सुबह में। और नई सुबह की शुरुआत हो रही भाई वहीं पे जहाँ पे हम कल रात आपको बता चुके हैं। और अभी भाई सनराइज़ होने वाला है, सनराइज़ दिखाते हैं आपको। अभी चलते हैं बाहर और टाइम अभी हो रहा है 6:07 हो रहा है भाई। ये देखो भाई, ये हमारा टेंट खुल रहा है। ये देखो भाई सुबह सुबह का मौसम। मौसम अमूल का चरने क्या फेंक रहा और सुबह सुबह का मौसम बोले आज फाजो लाल आया को पहले वो देखो भाई। जय ब्रह्मदेवा, जय ब्रह्मदेवा, जय ब्रह्मदेवा, जय ब्रह्मदेवा, जय मिश्र महादेव, हर हर महादेव। यहाँ पे आग जली रही है। और ये देखो भाई, ये रहा यहाँ का रास्ता। अरे यार मैं स्टैंड, ये आ चुके हम ब्रह्म। ये देखो भाई, अभी का नज़ारा देखो, गजब का नज़ारा दिखाई दे रहा है यहाँ से। और सनराइज़ होने वाला अभी। वो देखो बर्फ़ की चोटियाँ दिख रही हैं। जय ब्रह्मदेवा। और ये देखो भाई, इस साइड को मैं कल रात को भी दिखा रहा था आप लोगों को। गजब का नज़ारा आ रहा भाई। ये देखो पता नहीं कौन कौन से गांव हैं भाई। तो भाई अभी सनराइज़ हमने देख लिया होगा और हम दोनों धूप सेक रहे हैं भाई यहाँ पे, और बस ऐसे बातें कर रहे हैं। और अभी फिर से एक बार नज़ारा देख लो भाई, व्यू देख लो व्यू। तो एक गांव यहाँ पे सामने है भाई, बिल्कुल सामने यहाँ पे। ये स्कूल दिख रहा है, थोड़े थोड़े घर दिख रहे हैं, बाकी घर तो दिख नहीं रहे। ये देखो बाकी गांव। तो भाई यहाँ से हिमालय की चोटियाँ दिखाई दे रही है। ये देखो भाई, हिमालय की चोटियाँ। अभी धूप आ रही है उस साइड से, इसलिए साफ नहीं दिखाई दे रहा भाई। और बाकी यहाँ का नज़ारा देखो आप। ये देखो भाई, ये भी कुछ निशान है, ये देखो। और भाई ये रहा हमारा टेंट लोकेशन। यहाँ पे हमारा आज का नाइट कैंपिंग, यहाँ यहीं पे की थी आज हमने नाइट कैंपिंग भाई। यहाँ से रास्ता है। और बिनसर महादेव के बारे में बोला जाता है कि 5 भाई पांडवों ने एक रात में भाई एक रात में मंदिर खड़ी की थी। और तब तक धूप आ गई, फिर उन्होंने जो ऊपर की छतर थी उसकी तो छतर रख दी भाई। एक ही रात में बनाए हैं, तब तक धूप आ गई थी भाई। और बाकी जानकारी है नहीं इतनी हमें। तो भाई अभी हमारी चाय चल रही है, और चाय चलने तक हमको कुछ भाई मिले हुए हैं यहाँ पे। और ये देखो भाई, कहाँ से हो भाई आप? हाँ मैं पोखड़ा से हैं। पोखड़ा ब्लॉक से हैं भाई।
सारे आप पोखड़ा ब्लॉक से हो? हाँ, सब पोखड़ा ब्लॉक एक ही गांव के, और पोखड़ा ब्लॉक में मडगल गांव के हैं। मडगल गांव के हैं बोल। और बहुत ही अच्छा लगा इनसे मिलके। अभी हम सबने चाय पी यहाँ पे। थैंक यू सो मच यार, तुम्हारा भी हमारी इतनी मेहमान नवाजी के लिए थैंक यू थैंक यू। तो भाई अभी भाई लोगों ने यहाँ पे हमें ये सब गिफ्ट किया है हम दोनों को। और ये रहे भाई लोग। ब्रह्मढुंगी के बारे में बताया नहीं, ब्रह्मढुंगी बोले हमारी ओर से क्या है, तुम्हारा ये वो सब कुछ ठीक है ना, तुम्हारे लिए बस। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का, थैंक यू। बहुत सारी जब बिंदेश्वर मंदिर मैं चाहता हूँ जितने भी उत्तराखंड के लोग सबसे पूछते हैं, पक्का ऐसे लोगों को ना मोटिवेट करना अपनी ओर से ना करनी चाहिए आप लोगों को। जी बिल्कुल। कहीं पे भी पौराणिक कथाओं के अनुसार ना ये मंदिर यूट्यूबर पैदल चलता मिल जाए तो लिफ्ट दे दिया करो। गांव में आसपास कैंपिंग करे तो होता ना चावल चूवल नमक कुछ भी जी बिल्कुल, सहायता कुछ भी सहायता जी पक्का करना चाहिए आपको। जी बिल्कुल, ठीक है ना, ये चीज़ है। क्योंकि भाई अपने साथ लेके कोई बंदा ना तो आता है ना लेके जाता है, सब कुछ यहीं छूट जाता है, तो ये पक्का करना है आपको। जी थैंक यू थैंक यू। और एक बात और कहना जय चाहूँगा, देवभूमि, जय उत्तराखंड, हर हर महादेव। और यहाँ पे सेम मेरा नाम धर्मेंद्र है, तो ये भी धर्मेंद्र जी है, और धर्मेंद्र चौहान और धर्मेंद्र रावत भाई। और आपका नाम? पहाड़ी बुला रमन रावत। सब्सक्राइब करें, लाइक एंड शेयर करें। जी बिल्कुल बिल्कुल सब्सक्राइब। आपका नाम? संसार रावत। थैंक यू भाई, थैंक यू। और मैं था नियोन रावत, ठीक है। वैसे नवीन सिंह रावत है फुल नेम, पर नियोन रावत बोलते हैं, रोहन भी बोलते हैं मेरे को। जी बिल्कुल। तो नियोन रावत नाम से मेरा यूट्यूब चैनल भाजी तुम शहर में किधर रहते हो? बिल्कुल सब्सक्राइब कर देना आप। दिल्ली मुखर्जी नगर रहता हूँ, पर फैमिली मेरी रुड़की रहती है। तो भाई अभी भाई लोग भी जा चुके हैं यहाँ से, अभी उनको बहुत दूर जाना है। बाय बाय भाई जी, बाय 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 बाय। तो भाई अभी हम हैं यहाँ पे, आप देखते हैं। सबसे पहले टेंट क्लोज करते हैं, उसके बाद देखते हैं। तो भाई आप टेंट क्लोज करते हैं। और अभी जो भाई आए थे, बहुत बहुत धन्यवाद उनको। उन्होंने एक पानी की कैन, एक मैट और एक लाइट गिफ्ट की है हमको। और बहुत बहुत धन्यवाद भाई लोगों का। तो भाई लोग भी अभी जा चुके हैं, अभी देख ही लिया होगा आप लोगों ने। और अभी टेंट क्लोज करते हैं, उसके बाद बिनसर महादेव चलते हैं। ब्रह्मढुंगी के बारे में हमें ज़्यादा पता है नहीं। इस पत्थर को भीम जी मतलब बिनसर महादेव ले जा रहे थे, तब तक रात खुल गई, तो ये यहीं पे रह गया। और मिलते हैं आपको थोड़ी देर में बिनसर महादेव या कहीं पे भी। तो चलो, जय जय ब्रह्मदेवा। और अब ब्रह्मढुंगी को छोड़ के जा रहे हैं हम, और चलते हैं यहाँ से सीधे बिनसर महादेव। चलो जिब्बू भाई, चलो चलो। फाइनली हम पहुँच चुके हैं भाई। अब दर्शन करते हैं मुँह हाथ धो के, और आपको भी दर्शन कराते हैं भाई। भाई अभी यहाँ पे पहुँच चुके हैं, यहाँ पे 3 दारा। और ये रही भाई मंदिर। यहाँ पे कल मैं नहाया था और जब्बू भाई नहीं नहाए थे। तो ये धारा कभी बंद नहीं होती, यहाँ पे पानी आता रहता है। और ऊपर से जहाँ से इसका स्रोत है पता भी नहीं है इसका स्रोत कहाँ से है अभी। और जब्बू भाई अब मुँह हाथ धोते हैं हम, उसके बाद दर्शन करने जाते हैं, आपको भी दर्शन कराते हैं भाई। तो भाई अभी मुँह हाथ भी धो दिया है। और ये रही बिनसर महादेव की मंदिर। अभी आपको दर्शन कराते हैं, हम भी दर्शन करने जा रहे हैं भाई। तो ये देखो भाई, ये ऐसी बनी हुई है, नहीं दोबारा बनी है ना अभी। और यहाँ पर देखो, यहाँ पे नंदी जी बैठे हुए हैं, सूर्यदेव की तरफ मुंह कर रखा है उन्होंने। देखो भाई कितनी सारी घंटियाँ हैं यहाँ पे। तो दोस्तों अभी हमें प्रसाद भी मिल चुका है वहाँ से। और अब वीडियो को एंड करते हैं, क्योंकि मेरे फ़ोन में मेमोरी इतनी नहीं रह चुकी है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को, और शेयर करना अपने दोस्तों के साथ। और घर में से सबके फ़ोन से भाई सब्सक्राइब कर दो मेरे चैनल को। एक बार यहाँ का व्यू देख लो भाई लास्ट बार, क्योंकि फ़ोन में इतनी मेमोरी रह नहीं गई है। ये नंदी जी यहाँ पे हैं। जब यहाँ ये मंदिर बन रही थी तो सारा सामान जो था यहाँ पे था। और अभी मंदिर की डेकोरेशन देखो भाई। और यहाँ पे धारा तो हम आपको बता चुके हैं। और अभी चलते हैं घर की तरफ। फ़ोन में मेमोरी नहीं रह चुकी है भाई, क्या कर सकते हैं अब।